वाह ओ भाई साहब, ये देखो, ये क्या, ये तो ट्रक पलट गया है। ओहो, इसमें तो बहुत सारे जानवर हैं भाई साहब। ओहो माय गॉड, ये देखो सारे जानवर तो दब चुके हैं भाई साहब। अब क्या होगा? हो, चलो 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 चलो, सभी जानवर को निकालते हैं। ओहो ओ भाई साहब, जल्दी उठाओ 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 जल्दी। ओहो, सभी जानवरों को ट्रक में भरो, ट्रक में भरो, जल्दी ले चलो ले चलो ले चलो। तो जानवर से पलट गया था ट्रक। ओहो, सभी जानवर मर चुके हैं क्या? देखते हैं भाई साहब। ओहो, ये क्या हो गया है? ये तो शेर भी है। ओहो, शेर भी है भाई साहब, शेर भी है। ओहो, चलो चलो चलो, लेकर चलते हैं ट्रक भाई साहब। चलो चलो चलो, आगे चलो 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 भाई साहब, चलो ट्रक लेकर के चलते हैं। वाह, ये तो बहुत सारे जानवर मर चुके हैं। ओहो बेबी, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? ओ भाई साहब, ये देखो, बेबी के पास दो दो कार है। ओहो बेबी, अपनी कार हमें दे दो कार दे दो। ओ भाई साहब, इनके तो पास सुपर कार है। ओहो, ये कार नहीं देंगे, कह रहे हैं नहीं देने के लिए। ओहो, चलो चलो, बैठ के तुम्हें बैठा कर ले चले। नहीं नहीं जाएंगे, चलो हम इनकी कार लेकर भाग चलते हैं। वाह, बहुत बढ़िया सुपर कार है भाई साहब, सुपर कार। वाह, दोनों कार कितनी अच्छी लग रही हैं, बहुत अच्छी कार है। ओ भाई साहब, ये क्या, ये तो आर्मी मैन है। आर्मी मैन तो गेम खेल रहा है। चलो चलो, खेल करके देखते हैं ये कैसा गेम है। वाह, बहुत बढ़िया। चलो बॉल को उठा करके मारते हैं, देखते हैं कितना गिरता है। वाह, ये देखो। ओहो, वाह, एक गिर गया। बहुत बढ़िया, चलो फिर देखते हैं। वाह, एक और गिर गया। ओहो, हमने तो जीत लिया। वाह, बहुत बढ़िया। आर्मी मैन, तुम अपना गेम खेलो, चलो चलो साइड में हो जाओ। वाह, ये देखो भाई साहब, ये क्या हुआ है? ओहो, यहाँ तो घर गिर गया है। अरे स्पाइडरमैन, ब्लैक मैन, उठो उठो, यहाँ कैसे दब गए तुम लोग? मर गए क्या? ओहो, नहीं नहीं, उठो उठो उठो, जल्दी उठो उठो, प्रॉब्लम हो जाएगी भाई साहब, उठो। हो, ये तो दब चुके हैं घर में। देखते हैं ये क्या हाल है इनकी। हो, चलो चलो भाई। ओहो, अभी जिंदा है भाई साहब, अभी जिंदा है। हो, वाह, बहुत बढ़िया। चलो चलो स्पाइडरमैन, तुम साइड में खड़े हो जाओ, साइड में। वाह, बहुत बढ़िया। ओहो, ये ब्लैक मैन, ओ भाई साहब, ये भी जिंदा है, इसकी भी लाइट जल रही है। वाह, बहुत बढ़िया, हमने घर को सही कर दिया। बहुत बढ़िया। चलो चलो, आगे चलते हैं भाई साहब, आगे चलते हैं। ओ भाई साहब, ये देखो, ये क्या है? ओहो, ये तो ट्रैक्टर है। ट्रैक्टर तो पलट चुका है, चलो इसको सही कर देते हैं। वाह, बहुत बढ़िया, कितना बढ़िया ट्रैक्टर लग रहा है। चलो चलो, ट्रैक्टर चला लेते हैं। ओहो, ये क्या है? ओ भाई साहब, ये भी ट्रैक्टर है, ये तो बिना टाली का था। ओहो, ये भी पलट चुका था, इसको भी हमने सही कर दिया। चलो चलो, आगे चलते हैं। ओ माय गॉड, ये क्या, ये तो एरोप्लेन है। हो, एरोप्लेन भी पलट चुका है। वाह, इसके तो पंखे टूट गए हैं, चलो पंखे को सही कर देते हैं। सही करो भाई साहब, सही करो। वाह, देखो देखो देखो, पंखा कैसे लग रहा है। वाह, तब तक चैनल को सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो, बस जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। वाह बच्चों, ओहो, ये देखो। वाह, बहुत बढ़िया, ये तो उड़ गई। अरे भाई साहब, ये देखो, ये तो क्रेन पलट चुकी है। क्रेन यहाँ कैसे गिर गई? ओहो, चलो चलो चलो, तुम जाकर मिट्टी की खुदाई करो। वाह, बहुत बढ़िया, यहाँ पर लग जाओ तुम। वाह, बहुत बढ़िया। चलो चलो, आगे चलते हैं भाई साहब। ओ भाई साहब, ये क्या है? अरे ये तो बच्चे का ये बॉटल है, दूध का बॉटल। चलो चलो, बच्चे को लाते हैं। हो भाई साहब, बेबी तुम कहाँ थे? चलो चलो, अपना दूध पियो, दूध पियो। वाह, ये देखो, ये क्या, ये तो ऑटो रिक्शा पलट चुका है। चलो चलो, सही कर देते हैं इसको। वाह, जाओ ऑटो रिक्शा, जाओ जाओ। ओहो, ये क्या हो गया? ओहो भाई साहब, ये देखो, ये तो डंपर ट्रक पलट गया है गाय के ऊपर। ओहो, इनके बच्चे हटा रहे हैं, इनको हटा नहीं पा रहे। चलो चलो, हटो, तुम साइड हो जाओ, हम हटाते हैं। वाह, चलो पीछे चले जाओ, ट्रक में दब जाओगे, जल्दी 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 जल्दी। वाह, चलो गाय तुम उठ जाओ। वाह, ये देखो, गाय उठ गई। ओहो, इसको चोट लगी है, चिल्ला रही है। ओहो, कोई बात नहीं, चलो चलो, इसको कुछ खिलाते हैं पिलाते हैं। चलो चलो, यहाँ तुम पौधा खाओ, पेड़ खाओ, घास खाओ। वाह, बहुत बढ़िया।
जाओ बच्चे, गाय के बच्चे, तुम लोग भी जाओ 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 जाओ, तुम लोग भी खाओ। वाह बहुत बढ़िया। डंपर ट्रक को सही करो भाई साहब, सही करो जल्दी जल्दी। वाह देखो डंपर ट्रक कितना प्यारा है, ये कैसे पलट गया था, ये तो रास्ते में गिर गया था। चलो चलो आगे चलते हैं। ओहो ये क्या है, यहाँ तो गन है क्या? ओहो भाई साहब, ये तो जमीन के अंदर छुपी हुई थी। वाह देखो कितनी प्यारी गन है। वाह डिस्कियाँ डिस्कियाँ, ओहो ये तो चलती भी है। वाह कितनी अच्छी लग रही है, ये तो बहुत मस्त चल रही है। चलो चलो आगे लेकर चलते हैं। वाह ये क्या है, ये तो जेसीबी का छोटा भाई लग रहा है। ओहो जेसीबी पलट चुकी है, ये तो उसको उठाने की कोशिश कर रहा था। चलो चलो इसको हम लोग उठा देते हैं। ओहो भाई साहब ये तो जेसीबी कैसे पलट चुकी है, जेसीबी कैसे पलट गई। चलो चलो कोई बात नहीं, हम लोग इसको सही करते हैं। वाह जेसीबी हमारी हेल्प करती है, आज हम इसकी हेल्प करेंगे। वाह ये देखो कैसे सही हो गई। वाह बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चलो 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 जेसीबी तुम जाओ अपना काम करो। वाह चलो चलो सुन भी सही हो जाओ। वाह बहुत बढ़िया। चलो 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 साइड में खड़े हो जाओ। वाह